जो ना इसका सेकेंडरी पंप का आवाज़ दे रहा था, जो मैंने आपको दिखाया भी है। तो हमने एम्पेलर को रिमूव किया अभी। उसके बाद इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जब एम्पेलर हम फिट करेंगे ना, फिक्स करेंगे मैकेनिकल सील और एम्पेलर, तो फिर आपको इंशाल्लाह दोबारा वीडियो बना के स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाएंगे। थैंक यू। यार अब ये यार हाँ हाँ हाँ